राम राम प्रो फैमिली। तो कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो स्वागत है आपका फिर से नए ब्लॉग में भाई। तो आज का ब्लॉग घर से ही शुरू किया जा रहा है। आज संडे है और जा रहा है आपका भाई एक प्यार सी राइड में। अभी 12 बज चुके हैं भाई, तो चलते हैं भाई। आपके भाई ने एग्जॉस्ट भी लगा रखा है और उसके बाद राइड भी नहीं करी है भाई। बहुत एक्साइटमेंट हो रही है मेरे को राइड के लिए भाई। चलता हूँ एक प्यारी सी राइड करने। चलते हैं भाई, बिना देरी करे फटाफट मिलता हूँ आपको मोटो ब्लॉगिंग सेटअप में। जबरदस्त वीडियो होने वाली है ये, काफी क्रेजी राइड। ये अपना चार वाला रोड। इस बाइक में बैठ के क्या फील आ रहा है भाई, मेरे को सच्ची बता नहीं सकता आप लोगों को मैं। नेक्स्ट लेवल होने वाला है भाई। आज पिछले संडे एग्जॉस्ट लाया था तो उसके बाद एक अच्छी राइड करी नहीं भाई यार। तो आज संडे के दिन टाइम मिला। वाह भाई, आज राइड ही होने वाली है भाई। दबा के टैंकी फुल हो चुकी है। आज मतलब मेरा ड्रीम पूरा हो रहा है। क्या मजा आ रहा है बता नहीं सकता भाई। मेरे पास जवाब ही नहीं है कुछ बोलने को सच है। ओ भाई, राइड के मजे लो बस, एग्जॉस्ट के साउंड के मजे लो भाई आज। क्या पटाखे मार रही अपनी जाने मन। थोड़ी सी अनकंफर्टेबल तो लग रही है, बड़े दिनों बाद चला रहा हूँ। मोड़ में ऐसा लग रहा स्लिप खा रही है। एक तो इसकी साउंड की वजह से इसका स्पीड का जजमेंट ही नहीं कर पा रहा हूँ मैं। जय थड़े मुझे बाबा। तेरी ऐसी की तैसी साइड कर ले। छोटा रास्ता है ना थोड़ा भाई लोगों। हाँ भाई, बहुत टाइम बाद आ रहा हूँ भाई इधर को मैं। काली माता के दर्शन भी करके आएंगे भाई आज। बाइक वाइक भी वॉशिंग करा के आएंगे भाई आज हम अपनी प्यारी सी धन्नो। मजा आ गया भाई कसम से यार। आपका भाई का ड्रीम था भाई। इसके बाद ये उतर भी जाऊंगा करना एग्जॉस्ट, मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ता भाई सच में। क्योंकि उतारना तो पड़ेगा एक ना एक दिन, ये तो तय है। जिस दिन चलान होगा या उस दिन उतरेगा अपने आप ही। पर भाई आज फुल मजे लूंगा अब इस एग्जॉस्ट के। देखो भाई, हर कुछ क्रेजी साउंड है भाई। मैं बोलता हूँ सिंगल सिलेंडर में ना R15 जैसी आवाज कोई भी बाइक नहीं दे सकते एग्जॉस्ट के अंदर। माय गॉड, बस भाई मैं ना कुछ बोलना ही नहीं चाहता आज। बस
ये आपके भाई की ऐसी राइड है भाई। आज मैं कोई कंटेंट बनाने कुछ नहीं, आपका भाई बस फील लेने आया आज अपनी बाइक का भाई, जो इतनी प्यारी बनी है ना, ये इतनी प्यारी साउंड कर रही है। अकेला हूँ भाई, पर अकेला भी ऐसा फील आ रहा है ना। ZX-10R चला रहा हूँ बाबा, ऐसा फील आ रहा है सच में इस एग्जॉस्ट के साथ। तो और ये अपने भोलेनाथ जी का मंदिर सामने। जय शंकर की, हर हर महादेव। और यहाँ से आके तो एग्जॉस्ट के मजे भाई, आज लेने हम एग्जॉस्ट के मजे आए। पुल पहुंच चुके हैं, चलते हैं नीचे तक नदी के पास भाई। बड़ा सुकून मिलता है वहां जाके भाई सच में। तो चलते हैं भाई नीचे को। यहाँ से नीचे जो आनंद आता है ना, बड़ा सुकून सा मिलता है यहाँ पे आके। और कितने टाइम बाद आ रहा हूँ भाई मैं सच में यार, बहुत अच्छा सा लग रहा है मेरे को। वो आगे जाके बैठेंगे भाई हम तो। यहाँ से लोकेशन चेक करो भाई, यहाँ की क्या प्यारी आ रही है, हर कुछ ज़बरदस्त भाई। और ये अपनी प्यारी सी धन्नो भाई, थोड़ा सा धोते धाते इसको और फिर निकलते ऊपर चायल की तरफ को भाई। हाँ जी, मेरा बाइक लवर सुदीप। कहाँ जा रहे हैं आप लोग? अच्छा अच्छा, यहीं रहते हो? चलो, और कैसे हो फिर? क्या नाम है आपका? पीयूष। पीयूष, आपका? सत्यम। और हेलो बेटा, कैसे हो? क्या नाम है आपका? हेलो नहीं मिलाओगे मेरे से? दोस्त समझो मेरे को अपना, ये आप लोगों के भाई है? अच्छा अच्छा, फिर क्या क्रिकेट खेलने जा रहे हैं अब? आपके पास ड्रोन है? ड्रोन नहीं है यार मेरे पास, कैमरे वेरू है मेरे पास, DSLR वेरू। कैमरा है? मैं चला सकता हूँ? मैं कैमरा फोटो खींचूं मैं तुम लोगों की? YouTube पे कैसे तुम्हारी? हाँ, ये ब्लॉग YouTube में आओगे आप लोग, इसमें रिकॉर्ड हो रहा है सब। क्या नाम बता तुम? बाइक लवर सुदीप। बाइक लवर सुदीप। सुदीप है ना? हाँ, ये देखो यहाँ पे। ये छोटे छोटे बच्चे ठीक बातें मार रहे मेरे से यहाँ पे। आपके भाई ने अपनी बाइक की वॉशिंग वेरू कर दी है और फुल एंजॉय में बैठा है आपका भाई यार। यहाँ ये देख सकते हो भाई, अपनी बाइक वहाँ पर सामने खड़ी है नदी में, और ये अपना DSLR, ये अपना सामान। एक छोटी सी बात बताता हूँ भाई आप लोगों को। आज बता क्या कलो, 12 बज गए थे, घर पे ही था और मम्मा की कॉल आती है। मम्मा बोलते गया नहीं तो राइड में। मैं कहा, फिर मैंने मम्मा को बोला कि भाई मेरे पास तो पैसे है ही नहीं, कैसे जाऊँगा राइड में मैं। तो यार उस वक्त मम्मा ने बस एक ही बात बोली, मैं कहा वहाँ पर पैसे रखे हैं भाई और वो ले जा और चल जा राइड पे तू। और सच में भाई तब जाके आपका भाई आज राइड पे आया, क्योंकि बाइक में तेल तुल था नहीं और पैसे भी नहीं थे मेरे पास, इस वक्त ख़त्म हो गए थे क्योंकि पीछे से थोड़ा ज़्यादा खर्चा हो गया था आपके भाई का।
तो यार सच में अब मेरी मम्मा ने मेरे को तेल के लिए पैसे दिए तब आपका भाई आया और ये फील ले पा रहा है भाई। सच में माँ बाप क्या ही होते हैं यार हमारे लिए। सच में कुछ भी, हमेशा एक बात याद रखना यार, माँ बाप के लिए जान दे दो भाई। सच में जान कुछ नहीं है रखा हुआ और ज़िंदगी में यार बहुत कुछ कर सकते हैं आप लोग और करना ही करना है भाई जैसे मर्जी। तो फाइनली भाई ये अपनी बाइक रेडी हो चुकी है धुल धाल के एकदम से। क्या प्यारी लग रही है भाई। सच में जब भी मैं इसके पास आता हूँ पता नहीं मेरे को क्या हो जाता है, कुछ दिल में मतलब हलचल सी होने लग जाती है भाई। रियली बताऊँ मैं, सच में क्या ही बताऊँ क्या फील है वो यार। जब भी मैं इस बाइक के सामने आता हूँ, इसमें बैठता हूँ, बस दिल में मेरे धक धक सी लग जाती है। सच में मतलब क्या है, ऐसा एहसास मैंने कभी किसी के लिए फ़ील नहीं किया भाई जो इसके लिए फ़ील होता है मेरे को। मुझे खुद नहीं पता ऐसा क्यों होता है। ये चेक करो भाई साउंड, ये भाई नॉर्मल साउंड कर रही है बाइक। लाउड तो बहुत है भाई ये, सच में कोई जवाब ही नहीं है भाई। भाई लोगों राइड में इतना क्रेजी हुआ ना, मैं क्या बोलते अपना माइक का वही लगाना भूल गया सच में यार। ये तो मैंने अभी सामने मिरर में ध्यान दिया, माइक का एडेप्टर तो लगा ही नहीं है भाई। भाई लास्ट टाइम यहीं पे आके आपके भाई की बाइक खराब हो गई थी जब मैं काली टिब्बा जा रहा था और भाई पूरा रात भर लग गया था हमारे को बाइक यहाँ से कंडा घाट पहुँचाने में। क्या बताऊँ आप लोगों को, फ्यूल पंप ही ख़राब हो गया था भाई, बाइक ही नहीं स्टार्ट हो पा रही थी। ऐसे ऐसी क्लोज हो जाती है भाई सच में। रिएक्शन बच्चा कैसे देता है। चलते हैं भाई, तो निकलते हैं यहाँ से। हो चुका है आपके भाई के दर्शन। ऐसे वीडियो तो मैंने कुछ नहीं बनाई, तो चलते हैं भाई। बहुत ठंड है यहाँ पे, तो ठंड भाई ठंड, आज हालत ख़राब होने वाली है। और गोप्रो की बैटरी वैरू भी डेड हो चुकी है भाई। गोप्रो की बैटरी वैरू डेड हो चुकी है, तो अभी सीधा घर को निकल रहा है आपका भाई। आई होप आप लोगों को ब्लॉग अच्छा लगा।